हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? तो वापस से एक नई सी वीडियो में आपका स्वागत है। अभी मैं अपने घर से निकल रहा हूँ और हमें जाना है शिवपुर वाले हाईवे पे, जो कि मेरे घर से 15 या 20 किलोमीटर दूर है। तो मेरे साथ मेरा फ्रेंड भी जाएगा और मैं अभी उसको लेने के लिए उसके घर जा रहा हूँ। तो और भी ज़्यादा पतली है। यहाँ पे तो बिल्कुल भी जगह नहीं मिलता। अगर दो बाइक आ जाए तो फिर एक को पीछे रुकना पड़ता है। तो गाइज़, अभी मैं अपने फ्रेंड के घर पे आ चुका हूँ और यहाँ से मैं उसको पिक करूँगा, फिर हम लोग साथ में जाएंगे। तो गाइज़, ये है वरुणा नदी, जो कि शिवपुर जाते हुए रास्ते में पड़ता है। और आप देख सकते हैं इसमें कितना पानी है। और ये बनारस की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। इन दिनों बनारस की सभी नदियों में बाढ़ आया हुआ है, तो आप देख सकते हैं कितना पानी इसमें भरा हुआ है। आम दिनों में ये नदी बिल्कुल ही आधी रहती है और पता भी नहीं चलता है, लेकिन इस समय तो बहुत ही ज़्यादा पानी है। तो गाइस, अभी मैंने यहाँ से वाटर बोतल ख़रीदा। प्यास लगी हुई थी बहुत। तो वापस से स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में। तो गाइस, कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अभी राइट नाउ मैं आया हूँ अपने sjCam की जो मैंने कैमरा लिया था उसका मैंने माइक टेस्ट और वीडियो क्वालिटी टेस्ट करना है। तो अभी मैं जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये 730 PS पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और आप लोग क्वालिटी देख के बताएं कि वीडियो कैसा है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये मेरी बाइक है और इस बाइक का नाम होंडा लीवो है, जो कि होंडा कंपनी की है। और मेरे लेफ्ट हैंड साइड में मारुति सुजुकी का शोरूम है। और अभी राइट नाउ मैं हूँ अभी बाबातपुर वाले हाईवे पे, जो कि रोड 2 या 3 साल
पहले बना है और ये काफ़ी अच्छा रोड है। और आप देख सकते हैं कि काफ़ी खूबसूरती है इस रोड के किनारे किनारे। और इस साइड आप देख सकते हैं कुछ पेड़ वेड़ लगे हैं। और ये 2 या 3 साल पहले इस रोड का कंस्ट्रक्शन हुआ था। उसके पहले ये रोड बहुत ही छोटी थी। तो ऐसे ही राइड कर रहे हैं और देखते हैं कि कैसे फुटेजेस आते हैं। तो चलिए ठीक है। तो अभी हम लोग जस्ट क्रॉस किए हैं हरुआ चौराहा, जो कि मैं दूसरे रास्ते से आया हूँ यहाँ पे। और यहाँ से मैं फिर वापस अभी एयरपोर्ट के साइड जा रहा हूँ। और मैं कुछ दूर राइड करूँगा, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करूँगा। 3-4 मिनट में मैं इसका ऑडियो क्वालिटी टेस्ट चेक कर लूँगा। जब मैं वापस से इस वीडियो को अपलोड करूँगा तो देख लूँगा। और दूसरी बात कि अगर साउंड सही नहीं आएगा तो मैं वॉइस ओवर कर दूँगा। आज मेरा पहला मोटो ब्लॉग है sjCam पे और मेरी बाइक पे। तो बस ऐसे ही आज फ्री टाइम मिला था तो घर से मैं निकल गया। मैंने सोचा क्यों ना आज एक अच्छा सा आपको कंटेंट आप लोगों के लिए बना लूँ। और थोड़ा सा कैमरा भी देख लूँगा कि क्या इसकी क्वालिटी आ रही है रोड पे। तो मेरे लेफ्ट हैंड साइड इधर दिल्ली पब्लिक स्कूल है, जो कि बहुत ही अच्छा स्कूल है यहाँ पे बनारस में। काफ़ी अच्छा स्कूल माना जाता है इसको। और राइट नाउ भी अभी मैं 60 की स्पीड चला रहा हूँ। और भाई साहब ये रोड बहुत ही शानदार है और बहुत ही आप देख सकते हैं कि बहुत ही अमेजिंग व्यू है इस रोड का। और राइडर्स हमेशा यहाँ पे बाइक राइड करने के लिए आते हैं फ्री टाइम में। और ये मेन रोड है एयरपोर्ट जाने का, और इससे सारे लोग एयरपोर्ट आते हैं जाते हैं, जितने भी लोग वाराणसी सिटी में रहते हैं। तो बने रहिएगा वीडियो में। और वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और थोड़ा सा कमेंट कर दीजिएगा कि मैं क्या इसमें सुधार कर सकता हूँ, क्योंकि आप लोगों का जो व्यू है वो बहुत ही ज़रूरी है मेरे लिए। तो साइड मेरे रिलायंस का पेट्रोल पंप है और ये कार मुझे ओवरटेक करके चली गई। तो आगे से मैं राइड कर लूँगा और उम्मीद है कि वीडियो 5 या 10 मिनट का बन ही गया होगा। मैं ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाऊंगा क्योंकि ये अभी पहला ही ब्लॉग है। इसके बाद और भी बहुत सारे मुझे ब्लॉग बनाने हैं मोटो ब्लॉग के। आज बस मैं ट्रायल के लिए यहाँ पे हाईवे पे आया था। तो आई होप कि आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और यहाँ से मैं वापस मोड़ लूँगा। तो मैं यहाँ से यू टर्न मार लिया यहाँ से, और ये वापस मैं उसी स्थान पे जा रहा हूँ जहाँ पे मैं एग्ज़ाम देने आया था। बेसिकली आज मेरा एग्ज़ाम था SSC CGL का, तो वही इसी के लिए मैंने सेंटर पे आया था। तो मैंने सोचा कि थोड़ी देर ब्लॉग भी बना लेंगे एक रिव्यू वाला। तो ठीक है, चलिए आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।